हाज़रीन नाजरिन स्वामी मैं आपका मेज़बान डॉक्टर शहजाद शमीम और मेरे उस्ताद मदरू जनाब कुरानी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद तफैल शाद साहब आज इस नशस्त में औरत का मुकाम कुरान की रोशनी में और उसका तेसवा हिस्सा पेश किया जाएगा और एज शरीफ जो है सुरसा की फोटी फोर है सुरानसा चार नंबर और आय चवालीस उसकी तश्री वमहूम उस मोहतरम पेश करेंगे तो मैं उसे गुजारिश करूँगा कि इसके ऊपर तफसील से रोचनी फरमाएँ और आज के जेर बैस मौजू आ आएँगे जमाने रसालत के अहले किताब शिरक माफ़ नहीं होगा और शिरक क्यों झुल में अजीम है तो जनाब कुरानी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद फैद शाहब्मील रन रहीम आज इकतीस अक्टूबर है सन है दो हजार बाईस और दिन है सोमवार का तो हाजरीन सामीन अल्लाम मैं हूँ मोहम्मद तुफैल शाद हाज़रीन औरत का मकाम जो मौजू है उसका तसलसल अभी जारी है और आज सूरा अनसा की आयत चाली फोटी फ़ोर जो है उसको हम एड्रेस करेंगे तो आज के आज की इस आयत में हम जमाना रसालत के अहले किताब उसका जिक्र करेंगे और दूसरा नंबर ये है कि इसमें यह भी बयान किया जाएगा कि शिरक माफ नहीं होगा तो इससे सरा नसा की चौली आयत से पहले सलात मत की हकीकत आया करने और तहारत के से मुतलक मसाइल की वजाहत के बाद अगली आयत मजीदा में रुए सुखन जमान रसालत के अहले किताब की तरफ किया गया है जिन्हें क़ुरान से पहले किताब दी गई थी तो इसको हम एड्रेस करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम तरा इल्लज़ीना ऊतु नसीबम मिनल किताबे यश्तरूना यश्तरूना द्वालालता वयुरीदूना अंतदिल्लुस सबील इसका मफहूम ऐ रसूल क्या आपने उन लोगों पर गौर नहीं किया यानी आपको उन लोगों पर गौर करना चाहिए जो दिए गए हैं हमारी किताब से तरात अंजील वगैरह उनकी हालत ये है कि वो गमरा ही खरीदते हैं और इरादा करते हैं कि ईमान वालों तुम भी सब उनका कहा मानकर उनकी तरफ सीधे रास्ते से गुमराह हो जाओ तो इससे आगे वाली आयत जो चार बटा पैंताली है व्लामो बे आदा कम वकफ़ा बिल्ला व वकफ़ा बिल्ला नसीरा और ईमान वालो जान लो कि ये अहले किताब तुम्हारे दुश्मन हैं अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों को अच्छी तरह जानता है और तुम उनसे किसी भी भलाई की उम्मीद ना रखना अल्लाह काफी है तुम्हारा कारसाज़ भी और काफ़ी भी है तुम्हारा मददगार भी तो हाज़रीन और सामीन ये ऊपर वाली दो आयात जिसका मैंने आपके सामने जो तलावत की है चूंकि अहले किताब की दुश्मनी का ज़िक्र आया है इसलिए साथ ही अगली आयत में जीता में जमाना रसालत के यहूदियों की उस मखसूस गुस्ाखी का ज़िक्र कर दिया गया है जो वो हजूर रसालत में किया करते थे वो कुरान मजीद सुनने के बाद फ़ौर नाफरमानी का ऐलान कर देते और जब आँ को मखातब करते तो जुबानों को पेच देकर रायना की लफज रायना के लफज बमानी हमारी रियायत कीजिए को आजूर की तहकीर के लिए रायना कहा करते थे बमानी हमारा गडरिया नाउज बिल्ला सूरा बकरा आयत नंबर 104 में भी येवान पहले ये गुजर चुका है जिसमें मोमनों को कहा गया है कि तुम रायना मत कहा करो ताकि ज़बान के पेज का अहतमाल ही ख़त्म हो जाए तुम आजूर को उन जरना तुम आजूर को उन जुरना कहा करो बमानी हमारी तरफ भी नज़र अनायत फरमाइए तफजी ये सिलसिला है दर्स की आगे आयत जैल में इस नवान को ज़ैल बयान किया गया है सरा निसा की आयत नंबर छताली मिनल्ला जीना हादू युहरफूनल कलिमा मवादेही वकुलना समेना व असवैना वस्मा गैरा मस्माइन व रायना

बेक़्रह फ़ला योम नूना अला कलीला अब इसका मफहम अह किताब में से वो लोग जो यहूदी कहलाते हैं उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो अल्लाह के कलाम को शरारत के साथ बदल डालते हैं उसके असल मुक़ाम से और रसूल मकबूल से मुखातब होकर कहते हैं कि हमने आपका पैगाम सुन लिया है और नाफरमानी की है और कहते हैं तू सुन हमारी बात ना हो तू सुनाया गया और कहते हैं आजूर को अपनी ज़बानों के पेज के साथ और तान देते हैं आपको दीन में और अगर, अगर ऐसा हो हो ताकि वो सुना हमने और नाफरमानी की हमने की बजाय ये कहते सुना हमने और अतायत की हमने और कहते कि आप सुनिए और हमारी तरफ़ नज़र करम फरमाइए तो ये उनके लिए अच्छा होता और बढ़कर दुरुस्त होता लेकिन चूंकि उन्होंने कुफर किया इसलिए अल्लाह ताला उनके कुफर की बदौलत उनसे बेजार हो गया बस ऐसे गुस्ताख़ लोग नहीं ईमान लाते मगर बहुत थोड़ा यानी जिस मसले की उनके मफाद पर जद नहीं पड़ती, उसे मानते हैं और बाकी सब का इनकार कर देते हैं इससे अगली आयत मजीदा में अहल किताब को बरह रास्त मुखातब करके उनके बुजुर्गों की करतूतों भी करतूतें भी याद दिलाई गई हैं और नसाहे भी किए गए हैं नसीतें भी की गई हैं याजीना ऊतुल किताबा आमिनु बिमा नजलना मुसद कल्ले मा मा आकुम मिन कबले अन नत वजूहन फना रहा अला अदबारहा ओ नल आना कमा लन्ना अब सब वक़ाना अमर बफूला चार बटा संताली मफहूम इसका और ऐ वो लोगो जो क़ुरान से पहले किताब दिए गए हो जिस तरह तुम सबका कुतुब पर ईमान लाए हो उसी तरह इस कुतुब पर भी ईमान लाओ जो हमने नाजिल की है तस्दीक करने वाली है उस गैर मुहरफ किताब की जो तुम्हारे पास थी उस वक़्त से पहले ईमान लाओ जब हम तुम्हारे वजी अफराद सरदारों को उस वक्त से पहले ईमान लाओ जब हम तुम्हारे वजी अफराद सरदारों को जलील कर दें फिर हम उन्हें शिकस्त देकर उल्टे पाओ लुटा दें और उनसे हम उसी तरह बेजार हो जाएं जिस तरह हम तुम्हारे असलाफ योम सबद के सिलसिले में नाफरमानी करने वालों से बेजार हो गए थे दो बटा पैंसठ हकीकत यह है कि अल्लाह का हुक्म नाफज हुआ हुआ ही है यानी अल्लाह ताला का मुना हर कानून इंसानी अमाल का नतीजा बरामद करके ही रहता है इस आयत में जो वजाहत तलब हैं मैं उनका ज़िक्र कर देता हूँ इसमें लफज आया है मुसद कल्ले माह मा, मा आ का माना युहार फून मा अन मवाज यही ही के मुताबिक ये है कि क़ुरान करीम उस गैर मुहर्रफ किताब की तस्दीक करता जो तुम्हारे पास थी जिसमें तुमने मन मानी तहरीफ कर ली है इस पर मौजूदा तुरात शाहद है कि ये महर्रफ है असली नहीं है दूसरा पॉइंट इसमें है वजूहन वजूहन का से हरफी माता है वाओ जीम हे वजा इसका लफ्जी माना है चेहरा और मजाजी माना है इज्जत वाला वजाहत फ़र्द अफराद या सरदार या वजूहन से मुराद अहल किताब के वो सरदार हैं जो अपनी कौम को क़ुरान करीम की तरफ आने नहीं देते थे उन्हीं के मतलब सूरा अल-इमरान में ख़बर दी गई है कि वो कौम को कहते थे कि इस कुरान पर दिन के पहले हिस्से में ईमान लाया करो और पिछले हिस्से में इनकार कर दिया करो ताकि जो लोग इस पर ईमान लाए हैं वो भी लौट आए काल तोयुम इन अहल किताब आमिनु बजी उनजीना अमन वजह नहारे वक फुरु आखिर लालू ये तीन बटा बदतर ऊपर वाली आयत में जो एक लफज है नथ मिस इसका से हरफी मादा है तोए मीम सीन तमस जिसका माना है हलाक करना जलील करना नबीना कर देना नबीना आदमी को तमीस कहते हैं ये मादा लाजम और मतदी दोनों सूरतों में मुश्मिल है इसका एक माना दफा दूर होना भी है जैसे कि ला आदरी आना तमाशा के माना है मैं नहीं जानता कि वो कहाँ दफ़ा हो गया है तो चौथा पॉइंट इसमें यहाँ औ बनी और है जैसे कि दो बटा दो सौ छी में आया है लाजुनाहा मालम तमसु औ तफ्रदू लुन्ना फरीद व मत ऊ अला मु इन कदरु व मुख तेरे का दो बटा दो सौ छति कोई हर्ज नहीं तुम पर अगर तुम बीवियों को मस करने से पहले तलाक़ दो और तुमने उनका महर मुकर ना किया हो तो उन्हें कुछ माल दे दो ज़्यादा वसत वाले पर उसकी वसत के मुताबिक फ़र्ज है और कम वसत वाले पर उसकी वसत के मुताबिक फ़र्ज है गौर कीजिएगा सामई कराम के यहाँ आओ का माना या लग नहीं सकता कि तुम मस से पहले तलाक दो या तुमने मेहर ना बांधा हो यहाँ या का कोई मकाम नहीं है अब आता है कि शिरक माफ नहीं होगा सिलसले दर्ज की आयत बाला में चूंकि अहल किताब के सरदारों के शिरक का तजरा तजकरा आया है कि वो अपनी ख्वाहों के मुताबिक अल्लाह के कलाम में तहरीफ कर लेते थे इस तरह अल्लाह के अहकाम में अपनी ख़्वाहिशात को शामिल करना शिरक फिल हुक्म है मैं फिर जिक्र कर देता हूँ कि इस तरह अल्लाह के अहकाम में अपनी ख्वाशात को शामिल करना शिरक फिलहम है और शर्क खा किसी भी किस्म का हो शिरक फात शर्क फफात फिल फिल शिरक फिलहम तो इसे अगली वाली आयत मजीदा में ऐलान किया गया है कि माफ नहीं होगा अल्लाह ताला चार बटा अड़ताली में ये फ़रमाते हैं इन अल्लाह ला यग फ़ेरोशर का बेह व यग फ़ेरो माधू न शाओ वमई युशरक बिल्ला फ़क्त अफतारा इसमन अजीमा बेशक अल्लाह ताला नहीं माफ़ करता ये कि शिरक किया जाए साथ उसके उसकी ज़ात सिफ़ात या हुकम में अठारह बटा छब्बीस शिरक बहुत बड़ा जुल्म है इकतीस बटा तेरह और वो माफ़ करता है सवाए उसके उस शक़ के लिए जो तबा करके उसे आइंदा के लिए अपनी असलाह करके खुद चाहता है हकीकत है कि जो कोई अल्लाह के साथ अल्लाह ताला के साथ शिरक करता है तो वो बेशक वो अल्लाह ताला के जिम्मा इफ्तरा बाँध कर बहुत बड़े गुनाह का मरतकब होता है तो इसका एक मज़ू मफहूम यह है कि अल्लाह ताला पसंद नहीं करता कि उसके साथ किसी को शरीक ठहराया जाए स्वये इसके कि कोई शक किसी और के साथ किसी को शर्क ठहराए शरीक ठहराए या खुद शराकत करे जैसे कि मूसा सलाम हज़रत हारून के मतलब दुआ की थी अशरक हो फी अमरी उसे मेरी महिम में, में शरीक कर तो उसमें दूसरा जो तशरी तरफ है लिम यशाओ इसमें यशाओ का फ़ाइल अल्लाह ताला नहीं है कि वही कोई बेअूल हस्ती है जिसे चाहता है माफ कर देता है जिसे नहीं चाहता उसे माफ़ नहीं करता बल्कि इसका फ़ाइल वो है जो फ़र्द शिक करता है अब अगर वो अल्लाह ताला के मुकर्रर करदा तौबा के कानून के मुताबिक तौबा और इस्लाह के साथ अल्लाह ताला से माफी का तलब होता है तो अल्लाह ताला उसे माफ़ कर देता है और जो कोई तौबा और असलाह नहीं करता अल्लाह उसे हरगज़ माफ नहीं करता तो अब ये भी है कि शर्क जो है वो क्यों ीम है सूरह में मुशरक़ के मतलब इर्शाद हुआ है कि जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया उसकी हालत यह है कि इंसानियत के बुलंद तरीन मुकाम से हवानियत के पस्तरीन मुकाम में जा गिरा मई योशरिक बिल्ला है फाका अन्नमा ख़र्रा खर्रमाए फो मकान बाईस बटा इकतीस और जो अल्लाह के साथ शिर करता है उसकी मिसाल ऐसी है कि वो आसमान से गिरता है फिर उसे परिंदे उचक कर ले जाते हैं या हवा उसे दूर जगह में फेंक देती है तो वाज है कि मुश्र की हालत यह होती है कि कभी वो सूरज चांद सितारों को देवता मानता है कभी गाय की पूजा करता है कभी किसी घोड़े को जेवर पहनाकर उससे मुरादे मांगता हुआ पाया जाता है हालांकि इरशाद इलाही है कि कायनात की हर चीज उस इंसान की खिदमत के लिए पैदा की गई है व सखरकुम फवा थे व माफिल अर्ज़ जमी अमिन हो पैताली बटा तेरह ए नौ इंसानी आसमानों और ज़मीन में जो कुछ भी है वो सब का सब तुम्हारे लिए मुसखर कर दिया गया है सूरज चाँद सितारे गाय घोड़ा वगैरह सब से तुमने अलग अलग काम लेने हैं ना कि उन्हें अपना कारसाज व हाजत रवा मान कर उनकी पूजा शुरू कर देनी है जिसने ऐसा किया वो इंसानियत के बुलंद तरीन मकाम से गिर हैवानियत के पस्तरीन मकाम पर आ गया अब उसे खूंखार परिंदे उचक कर लिए जा रहे होते हैं और पीरी मुरीदी के पर्दे में उसका गोश्त नोच नोच कर खा रहे होते हैं ऐसा शख्स एक अल्लाह की चौखट छोड़कर आस्थानों मज़ारों दरगाहों वगैरह की गैर अल्लाह चौखटी पर गैर अल्लाह चौखटों पर सरे न्याज झुका रहा होता है और नतीजा ये कि खा उसके अपने बच्चों को पेट भर कर खाना मैसर हो ना हो मगर उसे आस्ताना की न्याजों शशमाइयों और सलाना उर्सों के बोझ तले पिसते ही रहना होता है प्लीज़ अगर मुशरक हजारों लाखों रुपयों के खर्च से में खेश बड़े बड़े अमाल साले बजा ला रहा होता है लेकिन उसके अकीदा श्रक की बदौलत अल्लाह ताला के यहाँ उनकी कोई कदर कीमत नहीं होती और ना ही क्यामत के दारुल बका में इन अमाल का कोई अजर मयसर आ सकेगा तो साम कराम आज के दर्स में बस इतना ही तो आइंदा इनशा हम इसको सिलसिले को आगे चलेंगे वमा ले कर चलेंगे वमाबल इसी के साथ आज के निश्चित का अख्ताम हुआ जल्दी आपकी खिदत में दोबारा हाजिर होंगे एक नए टॉपिक नए मौज़ के साथ तब तक इजाजत दीजिए पाकिस्तान जिंदाबाद